हेलो फ्रेंड्स। अगर आपको बार बार छींक आती है, नाक बह रही हो या स्किन में इचिंग होती हो तो आपने सेट्राज़ाइन टैबलेट का नाम ज़रूर सुना होगा। सेट्राज़ीन एक एंटी एलर्जी मेडिसिन है जो एलर्जी के सिम्टम्स को कम करने में हेल्प करती है। ये यूजुअली स्नीजिंग, रनी नोज़, डस्ट एलर्जी और स्किन इचिंग में यूज़ की जाती है। ये बॉडी में हिस्टामिन नाम के केमिकल को ब्लॉक करके एलर्जी को कंट्रोल करती है। लेकिन ध्यान रहे, इस मेडिसिन से थोड़ी नींद या ड्राई माउथ हो सकता है, इसलिए इसे डॉक्टर की एडवाइस से ही यूज़ करें। अगर वीडियो यूज़फुल लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।